सीमा कोचर आपका लाजवाब किचन में स्वागत करती हूँ। आज हम बनाएंगे जैन लहरिया समोसा, बहुत ही खस्ता और टेस्टी समोसा। उसके लिए चाहिए हमें 2 कटोरी मैदा, 1 टीस्पून नमक, 1/4 कटोरी ऑयल या घी, दोनों में से कुछ भी ले सकते हैं। इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। अब हम आटा गूंथ लेंगे। इस तरह से थोड़ा थोड़ा पानी डाल के हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आटा थोड़ा सख्त होना चाहिए और 15 से 20 मिनट तक हम रेस्ट करने रख देंगे। हमारा आटा सेट हो रहा है। जब तक हम केले बॉईल कर लेंगे। हम कच्चे केले बॉईल करेंगे। 7 से 8 केले लेंगे। और 2 सीटी लेके केले बॉईल कर लेंगे। फुल फ्लेम पे 2 सीटी लेंगे। हमारे केले रेडी हो गए हैं। हम थोड़ा ठंडा होने के बाद में केले निकाल लेंगे। इस तरह से छिलके निकालने हैं। बारीक बारीक कटिंग करने की है, स्मैश नहीं करेंगे, हल्का हल्का बारीक बारीक कट कर लेंगे। इस तरह से अब हम इसमें मसाले मिक्स करेंगे। 2 से 3 टीस्पून लाल मिर्च पाउडर लेंगे, 1/4 टीस्पून हल्दी डालेंगे, धनिया पाउडर 1 टीस्पून, 1.5 टीस्पून नमक, 2 टीस्पून चीनी, अमचूर पाउडर डालेंगे। हमने तेल को पहले ही गरम करने रख दिया था। हम इसमें मोहरी जीरा डालेंगे और गरम मसाला फ्राई कर लेंगे। 1 टीस्पून गरम मसाला डालना है। अच्छे से फ्राई कर लेंगे। कड़ी पत्ता डालेंगे। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हम इसमें बॉईल किए हुए मटर भी डाल सकते हैं।
देखो हमारा स्टफिंग रेडी हो गया है। हमने जो आटा गूंथ के रखा था वो आटा भी रेडी हो गया है। अब हम इसे ओवल शेप की रोटी बनाएंगे। छोटी छोटी रोटी बेलनी है ओवल शेप की। हम कुछ अलग ट्रिक से ये समोसे बनाएंगे, इसलिए हमें ओवल शेप का बनाना है। इस तरह से अब हम इसे इस तरह से कट करके एक साइड से कलर लगाएंगे। हमने लिक्विड कलर लिए, फूड कलर लेना है। रेड कलर लेंगे हम एक साइड से। बहुत ही सिंपल तरीके से बनता है। आप भी ज़रूर बना के देखिए, ज़रूर ट्राई कीजिए। और इस तरह से कोन बनाना है। अच्छे से प्रेस करना है ताकि हमारा तेल में डालने के बाद में समोसा फूले नहीं। और बीच में ऑयल नहीं जाना चाहिए, इसलिए अच्छे से पैक करना है। इस तरह से प्रेस करना है। देखो लग रहा है ना बहुत बढ़िया। ऐसे ही हम सारे समोसे बना लेंगे। हमने यहाँ पर 2 कलर का इस्तेमाल किया है, रेड और ग्रीन। हमारे सारे समोसे रेडी हो गए। अब हम इसे लो फ्लेम पे तलेंगे। लो फ्लेम पे ही तलना है क्योंकि अच्छे क्रिस्पी बनने चाहिए, इसलिए लो फ्लेम पे तलना है। फ्रेंड्स आप भी ज़रूर ट्राई कीजिए और पसंद आने पर लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। बहुत ही खस्ता बनते हैं ये समोसे। देखो हमारे समोसे रेडी हो गए हैं। हल्के से गोल्डन ब्राउन होने के बाद हम समोसे को निकाल लेंगे इस तरह से। अब हम इसे सॉस और हरी मिर्ची के साथ सर्व करेंगे। वाव! आप भी ज़रूर ट्राई कीजिए, लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए।